Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. On behalf of University of Education, I, Faiza Tariq, welcome you all in the lecture number 22 of Computer Communication and Networks. Dear students, our today's lecture is the continuation of our previous lecture. In our previous lecture, we have studied or introduced what is an error detection. Students, network must be able to transfer data from one device to another with complete accuracy. A system that cannot guarantee that the data received by one device is identical to the data transmitted by another device is essentially useless. Anytime the data is transmitted from source to destination, it gets corrupted on the way. Many factors, including noise, can alter or wipe out one or most bits of a given data unit. So reliable systems must have a mechanism for detecting and correcting the such errors. So error detection and correction is implemented either at the data link layer or at the transport layer. After that, we have studied that what are the types of errors, in which we have studied what is a single bit error and what are the burst errors. Students, whenever an electromagnetic signal flows from one point to another, it is subject to unpredictable interference from heat, magnetisms, and other form of electricity. So interference can change the shape or timings of the signal. So if the signal is carrying encoded binary data, such changes can alter the meaning of the data. Let's suppose कि हम zero send कर रहे हैं और one receive हो रहा है और one send कर रहे हैं तो zero receive हो रहा है. So we have studied the types of errors. They are single bit errors and burst errors. Students, after that we have studied the techniques of error detection. Students, if we know what type of errors can occur, will we recognize one when we see it? How? If we have a copy of the intended transmission for comparison, of course we will. But what if we don't have a copy of the original? तो क्या होगा? अगर हमारे पास original copy है, then of course अगर हमारे पास copy है, तो हम उसको जो है वो recover कर सकते हैं. लेकिन अगर हमारे पास copy ही मौजूद नहीं है, then we will have no way of knowing we have received an error until we have decoded the transmission and failed to make sense of it. Students, for a device to check for errors this way will be costly definitely, and it will slow as well. So we don't need a mechanism that decodes everything and then sits and decides whether a specific word makes sense or not. So it is not possible. So here what we need actually some mechanism that is simple and completely object, and for this we have learned the concept of redundancy. After that, we have learned that what is a parity check, and today's lecture is based on the cyclic redundancy check. And after, in the next lecture, we will study about the third technique, that is a checksum. Students, let's start our today's lecture. Cyclic redundancy check ka abbreviation CRC bhi kehte hain. Cyclic redundancy check is the most powerful of a checking technique. CRC is based on binary division. A sequence of redundant bits called the CRC or a CRC remainder is appended to the end of the data unit, so that what is given over here, the data unit is given and the predefined divisor is given. As I have already told you that it is a binary division. It is based on the binary division. So there should be some data that will be given, and there is some predefined divisor that is also given. Students, at the destination, the data unit is divided by the same number. If at this step there is no remainder, it means कि अगर सबके सब zeros होंगे, the incoming data unit is assumed to be intact and it is therefore accepted. But a remainder indicates that a data unit has been damaged and therefore it must be rejected.
सो हो क्या रहा है आपके पास यहाँ पे, वी हैव अ डाटा यूनिट एंड फॉर दैट डाटा वी हैव सम स्टेप्स, अ स्ट्रिंग ऑफ एन जीरोस, अ स्ट्रिंग ऑफ एन जीरोस इज अपेंडेड टू द डाटा यूनिट. The number n is less, one less than the number of bits is the predefined divisor. अब यहाँ पे हमारे पास क्या है कि हमारे पास एक data unit given होगा, एक हमारे पास predefined divisor होगा. Predefined divisor की जितनी भी length होगी, length of bits होगी, उसको हम कहेंगे n bits हैं. n bits का माइनस वन जो होगा वो हम ऐड कर देंगे डाटा यूनिट के आगे बिफोर द डिवीजन. इसी तरह से उसको यही बात यहाँ पे हो रही है कि अ स्ट्रिंग ऑफ एन जीरोस इज अपेंडेड टू द डाटा यूनिट, द नंबर एन इज वन लेस देन द नंबर ऑफ बिट्स इन द प्रीडिफाइंड डिवाइजर. नाउ न्यू डाटा यूनिट इज डिवाइडेड बाय द डिवाइजर. अब न्यू डाटा यूनिट कौन सा है, जिसमें ऑलरेडी गिवन जो डाटा है वो है और उसके आगे हमने एन माइनस वन बिट ऑफ प्रीडिफाइंड डिवाइजर जितने जीरोस ऐड किए थे. So this it becomes our new data unit. The remainder उसके बाद हम उसको divide करेंगे जिस तरह से हम division करते हैं. यहाँ पे binary division करनी है, ये हमारा data unit और उसके आगे जो हमने string append की है वो, और यहाँ पे हमारा predefined divisor होगा. इसको हम divide करेंगे, divide करने के बाद जो हमारे पास result आएगा, remainder होगा from this division, उसको हम कहेंगे it is a CRC. ये किस तरह होता है, अभी थोड़ी देर में हम क्वेश्चन भी सॉल्व करें. स्टूडेंट्स, साइक्लिक रिडंडेंसी जो हमारे पास रिमाइंडर आया है दैट इज कॉल्ड अ साइक्लिक रिडंडेंसी चेक और सीआरसी. सो अब यहाँ पे अभी जो पीछे काम हुआ था वो सेंडर की साइड पे हो रहा था. व्हाट विल हैपन एट द एंड ऑफ रिसीवर, रिसीवर को सेंडर जो है वो डाटा यूनिट जो प्री डिफाइंड है उसके साथ उसने जो जितनी नंबर ऑफ जीरोस ऐड किए थे, स्ट्रिंग ऑफ नंबर ऑफ जीरोस ऐड किए थे n माइनस वन, वो हम जो है वो वहां से हटा देंगे और उसकी जगह पर जो रिमाइंडर CRC आया है वो लगा देंगे. सो रिसीवर क्या है, उसको टू ट्रांसमिट डाटा ओवर ट्रांसमिशन मीडियम, सेंडर क्या करेगा डाटा को और CRC को अटैच करके और साथ में जो उसका प्री डिफाइंड डिवाइजर है उसको ट्रांसमिट कर देगा ओवर अ ट्रांसमिशन मीडियम. Now what will happen at the receiver side? Receiver को CRC append करके as a data unit भेज दिया गया है. The data unit followed by CRC arrives at the receiver. अब आपका data unit along with the CRC जो है वो receiver arrived at receiver and receiver treats the whole string as a unit and divides it by the same divisor. अब जो डेटा और CRC रिसीव हुआ है रिसीवर को, वो उसको assume कर रहा है as a data. ठीक है, एज अ होल डेटा एज्यूम कर रहा है और उसको प्री डिफाइंड डिवाइजर से डिवाइड कर रहा है. इफ द स्ट्रिंग अराइव विदाउट एरर, अगर तो स्ट्रिंग जो कि रिसीव हुई है डेटा प्लस सीआरसी की वो विदाउट एरर आई है तो आपका जो रिमाइंडर ऑफ डिवीजन है वो जीरो आएगा और डाटा जो है वो एक्सेप्ट हो जाएगा. इफ द स्ट्रिंग इज चेंज अ नॉन जीरो रिमाइंडर, लेकिन अगर आपकी स्ट्रिंग के रिमाइंडर के अंदर सारे नॉन जीरोज नहीं है, सॉरी सारे नॉन जीरोस हैं, तो डाटा यूनिट डज नॉट पास. डाटा यूनिट ओनली पास इफ वी हैव ऑल जीरोस इन द रिमाइंडर. नाउ यू कैन सी दिस डायग्राम, वी विल एलैबोरेट दिस डायग्राम एज वेल. स्टूडेंट्स, हेयर यू कैन से दैट दिस इज अ सेंडर साइड एंड दिस इज अ रिसीवर साइड. ऑन सेंडर साइड ये आपका जो गिवन डाटा है और उसके आगे हमने एन बिट्स लगा दी. ये एन बिट्स कितनी होंगी, जितना हमारा डिवाइजर है, डिवाइजर माइनस वन बिट्स हमने यहाँ पर अपेंड कर दी है एट द एंड ऑफ डाटा. यानी कि अगर आपका डिवाइजर जो है वो फोर बिट, डिवाइजर हमारा अगर फोर बिट्स का है तो फोर माइनस वन यहाँ पे थ्री जीरोस ऐड हो जाएंगे एट द एंड ऑफ डाटा यूनिट. अब डिवाइजर जो है वो डेफिनेटली इस बिट की से एक बिट ज्यादा है. जैसे मैंने आपको बताया था कि डिवाइजर माइनस वन उतने बिट्स के यहाँ पे जीरोस लगने हैं, तो डेफिनेटली अब जो एन प्लस वन है दैट इज अ डिवाइजर. अब इसको हमने डाटा को हमने अलॉन्ग विद अपेंडेड डाटा जो है वो डिवाइड करना है विद द डिवाइजर और आपके पास जो एंड पर आंसर आएगा दैट इज कॉल्ड अ सी आर सी. अब सी आर सी इज अगेन एन बिट्स है.
अब डाटा ट्रैवल कर रहा है ओवर सम ट्रांसमिशन मीडियम. सेंडर ने रिसीवर को वो वाला डाटा अलॉन्ग विद सीआरसी जो है वो सेंड कर दिया. रिसीवर क्या करता है, रिसीवर इसको एज अ होल डाटा कंसिडर करता है और वही प्री डिफाइंड डिवाइजर जो ऑलरेडी गिवन है उस पे उसको डिवाइड कर देता है और उसके बाद उसको दोबारा एक रिमाइंडर मिल जाता है. इफ दैट रिमाइंडर इज जीरो एक्सेप्ट द डाटा, एल्स जो है वो नॉन जीरो है तो डाटा को रिजेक्ट कर देगा. सो दिस इज द होल स्टोरी ऑफ साइक्लिक रिडंडेंसी चेक. ऑन सेंडर साइड आप क्या करते हो, चेकसम साइक्लिक सीआरसी जनरेटर एट द एंड ऑफ सेंडर सीआरसी जनरेटर है और रिसीवर क्या करता है सीआरसी चेकर. Students, now this is sender side. On sender side, sender will generate a CRC. So how CRC will be generated? Here, this is data which is given. This is predefined divisor, and there are four bits. And you know that we have to append the zeros, string of zeros. One minus divisor in front of data. So we have four bits in divisor. 4 minus 1 is equals to 3. तो हम 3 जो है वो zero strings of zero append कर देंगे at the end of data unit. Now we will start binary division. And binary division में आपको पता है कि जब इसका result आने के लिए हम जो दो numbers को जब क्या करते हैं XOR करते हैं. What is XOR? XOR में कोई से भी दो नंबर सेम होते हैं तो आंसर जो है वो जीरो होता है और अगर नंबर डिफरेंट होंगे देन आंसर विल बी वन. स्टूडेंट्स हेयर वी विल सी दैट दिस इज आवर डिवाइजर 1101. अब डाटा यूनिट का जो लेफ्ट मोस्ट बिट है वो देखेंगे हम क्या है, दैट इज अगेन दैट इज 1101 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे जो उसका कोशेंट 1 होगा और जब किसी भी नंबर को हम 1 से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर जो है वो सेम होता है. अब इसके बाद 1101 यहाँ लिख दिया, 1 और 1 दोनों सेम नंबर है 0 आ गया, 0 और 0 सेम नंबर है 0 आ गया, 0 और 1 डिफरेंट नंबर है तो यहाँ 1 आ गया और 1 और 1 सेम नंबर है तो 0 आ गया. नाउ यहाँ पे इस लेफ्ट मोस्ट जैसे 0 और 9 होता है इसमें 0 की कोई वर्थ नहीं होती, जस्ट जस्ट लाइक दिस जो इस नंबर से बिफोर 0 है उसको हम जो है वो छोड़ देते हैं और बाकी रिमेनिंग 3 नंबर्स को क्योंकि हमने डिवाइड करना है इसको 1101 से मल्टीप्लाई करके आंसर आएगा तो उसके लिए हमने एक 0 जो है ऊपर से नीचे ले आए. Now we have 1000, left most bit is 1, so again quotient will be 1101 multiplied by 1, तो आपके पास क्या आ गया 1101 again. 0 और 1 both are different numbers, answer is 1, 0 और 0 तो है 0 है, 01 है तो answer 1 आ गया, different numbers हैं और 1 और 1 आया तो that is answer is 0. Then we have 101, 10 हम ऊपर से नीचे ले आएंगे. अगेन हमारे पास लेफ्ट मोस्ट बिट इज 1 है, क्वेश्चन में दोबारा 1 आ गया, 1101 मल्टीप्लाइड बाय 1 इज 1101, 0 और 1 का आंसर 1 है, 1 और 0 का आंसर भी 1 है, 0 और 1 का आंसर भी 1 है बट 00 का 11 का आंसर 0 है. Now we have 111, 10 हम ऊपर से नीचे ले आए, we have 1110, again यहाँ पे आपके पास left most bit 1 है तो quotient में 1 आ गया, 1101 multiplied by 1 is 1101, 01 का answer 1 है, 10 का answer 1 है,
वन वन का आंसर जीरो है क्योंकि दोनों सेम नंबर है. दिस इज आवर की, यू कैन यूज दिस की एज वेल, यू कैन सी फ्रॉम हेयर. सो नेक्स्ट आंसर इज 011. एक जीरो हम यहाँ से नीचे ले आएंगे. अब यहाँ पे लेफ्ट मोस्ट बिट जीरो है तो क्वेश्चन में जीरो आ गया. कोई भी नंबर जब हम जीरो से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको पता है कि उसका आंसर जीरो आएगा. तो यहाँ पे हम ऑल जीरोस लिखेंगे. व्हेन द लेफ्ट मोस्ट बिट ऑफ द रिमाइंडर इज जीरो, वी मस्ट यूज जीरो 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 इंस्टेड ऑफ द ओरिजिनल डिवाइसर. नाउ जीरो एंड जीरो जीरो, वन जीरो वन, वन जीरो वन एंड जीरो जीरो जीरो. Now the leftmost bit is 1, so again the quotient is 1. So 1101 multiplied by 1 is 1101. Now the answer is 100. Students, this 001 is called a remainder, and I have already told you that this remainder also called a CRC. अब हम लोगों ने दिस ये कहाँ पे सारा काम हुआ है, ये सेंडर की साइड पे हुआ है. अब सेंडर क्या करेगा कि वो डाटा जो गिवन है और उसके आगे उसने जो तीन बिट्स ये वाली अपेंड की थी उनको रिमूव करके इसकी जगह पे क्या लगा देगा, सीआरसी. ठीक है, अब सीआरसी और डाटा को वो ऐड कर देगा अलॉन्ग विद प्री डिफाइंड डिवाइसर के और ट्रांसमिट कर देगा ओवर अ ट्रांसमिशन मीडियम और किसको भेज देगा, रिसीवर को. Students, what will happen at the end of receiver? Students, here the receiver will receive the data unit along with the CRC and it assumes it as a whole data and the same divisor it will receive. What will happen? Again, यहाँ पे binary division होगी. वही वाले rules हैं जिस तरह से हमने वो वाली division की थी. 1101, left most bit is 1 है, तो question में 1 आ गया. Answer is 1101. 1 and 1 is 0, 0 and 0 is 0, 01 is 1 and 11 is 0. इसको हमने delete कर देना है. एक 0 हम ऊपर से नीचे ले आए. Now we have 1000. Again, question में 1 आ गया. 1101. 01 answer 1, 00 answer 0, 01 answer 1 and 11 answer 0. एक 0 ऊपर से नीचे ले आए. 1011 left most bit 1 है, क्वेश्चन में अगेन 1 आ गया. 1101 multiplied by 1 is 1101. यहाँ पे आंसर आ गया 0, 01 is 1, 10 is 1, 01 is 1. एंड एक जीरो ऊपर से नीचे ले आए. अगेन लेफ्ट मोस्ट बिट जो है वो हमारे पास 1 है, तो क्वेश्चन में 1 आ गया. 1101, 01 इज 1, 10 इज 1, 11 इज 0 एंड 00 इज 11 इज 0. नाउ लेफ्ट मोस्ट बिट इज 0, सो क्वेश्चन में 0 आ गया. जब 0 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऑल जीरोस आ जाएंगे. नाउ आंसर इज 011 और एक आपके पास जो है रह गया ऊपर 1, वो हम नीचे ले आएंगे. नाउ वी हैव 1101 एंड उसको 1 से लेफ्ट मोस्ट बिट इज 1, तो 1 से मल्टीप्लाई किया तो आंसर 1101 आ गया और नाउ द रिजल्ट इज 000. दिस इज आवर रिजल्ट. स्टूडेंट्स, एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट अगर हमारे पास रिमाइंडर में सारे जीरोस आए हैं तो इसका मतलब कि डाटा जो है वो एक्सेप्टेड है, डाटा जो है वो ऑल्टर नहीं हुआ और रिसीवर जो है वो उस डाटा को एक्सेप्ट कर रहा है. अगर यहाँ पे नॉन जीरो वैल्यूज होती है, अगर सारे जीरो ना होते तो इसका मतलब कि डाटा करप्ट हो गया है वाइल द ट्रांसमिशन और रिसीवर जो है वो सेंडर से रिक्वेस्ट बैक करेगा कि वो डाटा को जो है वो रीसेंड करे. Students, CRC can detect all burst errors that affect an odd number of bits. CRC can detect all burst errors of length less than or equal to the degree of the polynomials. CRC can detect with a very high probability burst errors of length greater than the degree of the polynomial. Students, CRC generator, the divisor is most often represented not as a string of ones and zeros. अब CRC generator का जो divisor है उसको अक्सर हम जो है वो as an algebraic polynomial भी उसको जो है वो express करते हैं. So फायदा है इसको इस तरह से एल्जेब्रिक पॉलिनोमियल के थ्रू जो है वो शो कराने के लिए कि दिस इज अनदर वे ऑफ रिप्रेजेंटिंग द सीआरसी डिवाइजर दैट वी कैन एक्सप्रेस एज अ पॉलिनोमियल इन द डमी वेरिएबल एक्स. For example, students, we have 110011, so it can be represented as a polynomial.
हाउ इट कैन बी रिप्रेजेंटेड, और इसका फायदा क्या है पॉलिनोमियल फॉर्मेट का, कि ये शॉर्ट है और इट कैन बी यूज टू प्रूव द कॉन्सेप्ट मैथमेटिकली. सो सिलेक्शन ऑफ अ पॉलिनोमियल किस चीज पे डिपेंड करती है? सिलेक्शन ऑफ अ पॉलिनोमियल जो है वो डिपेंड करती है कि इट शुड नॉट बी डिवाइजिबल बाय एक्स, ठीक है, कि इट शुड नॉट बी डिवाइजिबल बाय एक्स एंड इट शुड बी डिवाइजिबल बाय एक्स प्लस वन. सो ये बात आपको समझनी चाहिए क्या बात हो रही है. और अब देखते हैं कि पॉलिनोमियल किस तरह से करता है. यू कैन सी ओवर हेयर दैट दिस इज एक्स एक्स रेज टू पावर जीरो प्लस एक्स रेज टू पावर वन प्लस एक्स रेज टू पावर टू एक्स रेज टू पावर थ्री एक्स रेज टू पावर फोर एंड एक्स रेज टू पावर फाइव. अब देखो इसको किस तरह से हम लिखेंगे, एक्स की पावर फाइव प्लस एक्स की पावर फोर प्लस एक्स प्लस वन, ये क्या लिखा है मैंने. स्टूडेंट्स देखें, डिवाइजर को हम इन टर्म्स ऑफ पॉलिनोमियल भी एक्सप्रेस कर सकते हैं. ये एक्स की पावर जीरो है, जब किसी भी नंबर की पावर जीरो होती है तो उसका आंसर वन होता है, इसलिए हमने शुरू में वन लिखा. किसी भी नंबर की पावर जब वन होती है किसी भी, तो उसको हम वी कैन सिंपली राइट एक्स, दैट्स वाई मैंने यहाँ एक्स लिखा. अब यहाँ पे एक्स टू और एक्स थ्री ये दोनों मिसिंग है, जीरो है, सो वो डोंट नीड टू एक्सप्रेस देम. अब किस तरह से पॉलिनोमियल जो है वो डिवाइजर हमने एक्सप्रेस करना है, जो जो बिट्स ऑन है वो हम शो करेंगे, जो बिट्स ऑफ है उनको हम शो नहीं करेंगे. दिस इज एक्स फाइव प्लस एक्स फोर प्लस दिस इज एक्स एंड प्लस वन. The polynomial format is useful for two reasons. Why? Because it is short and it can be used to prove the concept mathematically. Here you can see another example of polynomial divisor. Here we have polynomial x7 plus x5 plus x2 plus x plus 1 and the divisor is ye aapke paas 1 aa gaya, x ki jagah pe bhi 1 aa gaya, x2 ki jagah pe bhi 1 aa gaya. Ab ye dekhen ki 2 aur 4 yahan pe missing hai, 4 if 2 ke baad ikattha 5 aaya hai, so iska matlab hai ki hame 3 aur 4 ki jagah pe yahan zeros lagane padenge before the division. दिस इज एक्स फाइव, एक्स फाइव के बाद जंप कर रहा है सीधा एक्स सेवन पे, तो यहाँ पे एक्स सिक्स के लिए भी हमें जीरो लगाना पड़ेगा. सो यू कैन सी दैट एक्स सेवन प्लस एक्स फाइव प्लस एक्स टू प्लस एक्स प्लस वन इज वन वन जीरो जीरो वन वन वन. Students, here are some standard polynomials. The first one is CRC 8 and its polynomial is x8 plus x2 plus x plus 1 and the application of this is used in ATM header. Then CRC 10, that is x10 plus x9 plus x5 plus x power 4 plus x power 2 plus 1 and it is used in ATM AAL. Next is ITU 16. Its polynomial is x raised to power 16, x power 12, x power 5 plus 1 and its application is HTLC. ITU 32, x32, x26, x23, x22, x16 up to 1 and it is used in the local area network. Students, polynomial should be selected to have the following properties. Abhi maine aapko jaise pehle bhi bataya ki it should not be divisible by x. And it should be divisible by x plus 1. The CRC 12, that is x12 plus x11 plus x3 plus 1. Here it will detect which degree all burst errors affecting odd numbers. Ye kya cheez detect karega? Will detect all burst errors affecting an odd number of bits. It will detect all burst errors with a length equal to or less than 12 and it will detect 99.9% of the time burst errors with a length of 12 or more. Here we are assuming an even parity.
Find the parity bit for each of the following data unit. Student, this question is the revision of our previous lecture. How can we identify the bit parity bit over here? We have 7 bits. First of all, you will count the number of ones. We have 4 ones over here, 1, 2, 3, 4. So what will be the parity bit? That will be 0, as we have an even parity. Even parity mein jo aapke number of ones hai, wo even hote hai. So agar number of ones 7 bits mein even nahi hai, to parity bit mein hum 1 laga ke usko even kar lete hai, else hum usko 0 rehne dete hai. Baki questions ye dekh lein, isme 2 ones hai, isme 1 hai, इसमें 3 ones, 6 ones हैं, इसमें 3 ones हैं. अब जहां पे तो odd even number ones हैं, वहां हमने parity bit को जो है वो 0 कर दिया, और जहां पर odd है वहां हमने 1 लिख दिया, जहां पे even है वहां 0 लिख दिया, जहां पे number of ones odd है वहां पर हमने 1 add कर दिया. A receiver receives the bit pattern 0 1 1 0 1 0 1 1. इसमें कितने ones हैं? 1 2 3 4 5. 5 ones हैं इसमें हमारे पास. If the system using even parity, definitely अगर even parity है तो हमारे पास number of ones should be an even. Is the pattern is in error? Yes, the pattern is in error. Why? Because we have 5 ones, but in even parity we should have even number of ones. Given a 10 bit sequence 101 00 111 410 and a divisor of 1011, find the CRC and check your answer. इसका मतलब find the CRC का मतलब है कि हमें CRC generator sender की side पहले बनानी है, ठीक है? और उसके बाद हमें answer को check करना है, तो हमें CRC checker चाहिए होगा. उसके लिए हमारे पास जो है वो receiver की side. So हमने यहाँ पे sender की side और रिसीवर की साइड दोनों शो करनी है. नेक्स्ट क्वेश्चन, गिवन अ 8 बिट सीक्वेंस 101 00 111 एंड अ डिवाइजर इज 1011, फाइंड द सीआरसी एंड चेक योर आंसर. स्टूडेंट्स, इस दोनों क्वेश्चंस में हमने सेम जो है वो काम करना है. फर्स्ट वाले का थोड़ा सा मैं हिंट देती हूँ, यू विल सॉल्व इट बाय योरसेल्फ एंड आफ्टर सॉल्विंग दी ऑल दीज एक्सरसाइज क्वेश्चंस ऑफ टुडेज लेक्चर यू विल सॉल्व दीज क्वेश्चंस एंड आफ्टर दैट यू विल अपलोड इट ऑन योर गूगल क्लासरूम. 0 1 0 1 00 4 1 0 एंड द डिवाइजर इज 1 0 1 1. डिवाइजर में 4 बिट्स हैं, तो इस जगह पर 4 में से एक कम करेंगे तो 3 जो है वो बिट्स ऐड करेंगे, हम अपेंड करेंगे एट द एंड ऑफ डाटा यूनिट. अगेन वही वाली बात हो रही है, लेफ्ट मोस्ट बिट 1 है तो क्वेश्चन में 1 आएगा और यहाँ पे हम लिख देंगे 1 0 1 1. यहाँ पे दोनों नंबर डिफरेंट हैं तो आंसर 0 1 आएगा, दोनों नंबर सेम है तो आंसर जो है वो 0 आएगा. यहाँ से एक 0 नीचे आ जाएगा, लेफ्ट मोस्ट बिट 0 है तो हम क्वेश्चन में 0 आएगा, और जब लेफ्ट मोस्ट बिट 0 है तो सारे नंबर्स भी 0 हो जाएंगे. 0 1 0 0, ये वाला 1 ऊपर से हम नीचे ले आएंगे, सो ऑन. इसी तरह से आप इस सारे को सॉल्व करेंगे. स्टूडेंट, आफ्टर सॉल्विंग जो रिमाइंडर आएगा हमारे पास, अगर वो रिमाइंडर जो है वो हम क्या कहते हैं हम उसको, दैट इज कॉल्ड अ सीआरसी. ठीक हो गया स्टूडेंट्स, सीआरसी को अब हमने डाटा यूनिट में ऐड कर देना है, अपेंड कर देना है यहाँ पे सीआरसी को, ठीक है, जो भी आंसर आएगा. और उसके बाद दोबारा उसको 1011 पे डिवाइड करना है तो वो सीआरसी चेकर हो जाएगा. अगर आपके आंसर में ऑल जीरोज आ जाते हैं तो इसका मतलब कि डाटा जो है वो एक्सेप्ट हो सकता है, देयर इज नो एरर. लेकिन अगर नॉन जीरो वैल्यूज आएंगी तो इट मींस के देयर इज सम एरर, कहां पे है, ड्यूरिंग ट्रांसमिशन डाटा है जो वो करप्ट हो गया है. अनदर एग्जांपल जिसमें हम देखते हैं क्या हो रहा है. गिवन अ रिमाइंडर ऑफ 111 एंड डाटा यूनिट इज 1011 0011 एंड द डिवाइजर इज 1001. इज देयर एन एरर इन द डाटा यूनिट? स्टूडेंट्स, इस तरह यहाँ पे डिवाइजर की जगह पर ये भी लिखा आ सकता है 1x x 2 x 3 x 3 plus 1. ये हो सकता है इस तरह का डिवाइजर गिवन हो. अगर ऐसा डिवाइजर गिवन होगा तो 1 x 1 और x 2 मिसिंग है,
तो उसके लिए हम लिखेंगे दो दो जीरो, और उसके बाद थ्री है तो हम उसके लिए वी कैन राइट ओवर हेयर एज वेल. स्टूडेंट्स, जब आपके पास रिमाइंडर गिवन है तो इसका मतलब है कि यू हैव सी, ये रिमाइंडर सी आर सी है. सी आर सी जब जनरेट हुआ हुआ है तो इसका मतलब कि जो सेंडर साइड है वो हुआ हुआ है, उसमें सी आर सी जनरेटर वाला काम हुआ हुआ है. टू चेक इज देयर एन एरर इन द डाटा यूनिट, ये कैसे चेक करेंगे हम, यहाँ पे डिवीजन करेंगे. किस तरह से डिवीजन करेंगे, 1011001 आगे हम सी आर सी लगा देंगे दैट इज 111, और इसको हम डिवाइड कर देंगे 1001 से. आपके पास जो रिजल्ट आएगा अगर वो ऑल जीरोस होंगे इसका मतलब डाटा में कोई एरर नहीं है, और अगर आपके पास नॉन जीरोस होंगे इट मीन्स डाटा इज देयर इज एन एरर इन द डाटा यूनिट. अगेन नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम है, गिवन सी आर सी 101, सी आर सी गिवन है, डाटा यूनिट ये है, डाटा यूनिट के आगे डाटा यूनिट इज 1011011, और उसके आगे हम 101 लगा देंगे, रिसीवर को रिसीव ही इस तरह से होगा, और उसके बाद उसको डिवाइड कर देंगे 1001. ये 1001 का अगर पॉलिनोमियल लिखना हमने ठीक क्या होगा, 1+x1 और x2 जो है वो मिसिंग है, और अगेन हमारे पास जो है 1+x3 आएगा, सेम है अभी ऑलरेडी ऊपर भी हम कर चुके हैं. अगेन नेक्स्ट क्वेश्चन, सेंडर सेंड्स 0111001, द रिसीवर रिसीव्स 010. ये देखें यहाँ पे सेंडर ने क्या किया, अब ये देखें यहाँ पे दो वंस हैं और वो चेंज हो गए हुए हैं. इफ सिंपल पैरिटी इज यूज कैन द रिसीवर डिटेक्ट द एरर, ये थोड़ा सा समझने वाली बात है, येस और नो, और अगर नो है तो जस्टिफाई योर आंसर एज वेल, और अपलोड इट आंसर ऑन योर GCR एज वेल. यू हैव टू सॉल्व ऑल द एक्सरसाइज क्वेश्चंस एंड यू विल अपलोड दिस क्वेश्चंस ऑन योर. स्टूडेंट्स, नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपके लिए मैंने सॉल्व करके पूरा दे दिया है, जिसमें आप लोग थोड़ी चीजें क्लियर हो जाएंगी. अ बिट स्ट्रीम इज 1101011 is transmitted using the standard CRC method. The generator polynomial is x4 plus x plus 1. 1 इसमें given है, x power 1 भी given है, 2 और 3 यहाँ पे given नहीं, उसके लिए 0 लगा दिया, 4 given है तो 1 लगा दिया. The generator polynomial x4 plus x plus 1 is encoded. डेटा को मैंने एनकोड पहले कर दिया है, दैट इज 10011. क्लियरली द जनरेटेड पॉलिनोमियल कंसिस्ट ऑफ 5 बिट्स, इसकी 5 बिट्स है. इसका मतलब हम डेटा यूनिट में, ये जो हमारा डेटा यूनिट है इसके आगे हमने 4 जीरोस लगाने हैं. वाई? बिकॉज हमारे पास जो है वो 5 वंस हैं, 5 नंबर बिट्स हैं इन द predefined divisor. Clearly, the generated polynomial consists of 5 bits, so string of 4 zeros is appended to the bit stream to be transmitted. The resulting bit stream is 1101011011, और उसके आगे हमने 4 zeros append कर दिए हैं, string of zeros. Now we will divide this binary division करेंगे. सेम ये आपको पता है, ये आप देख लेंगे, और इसका जिस तरह से हम पीछे कर रहा है उसको इसी तरह से रिवाइज कर लेना, और ये हमारे पास जो है इसका रिमाइंडर है 1110, दैट इज एक्चुअली सीआरसी. और अब इसी तरह आप ये 1100 इन 4 वंस की जगह पे ऐड करके सेंडर जो है वो रिसीवर को भेज देगा अलॉन्ग विद द प्री डिफाइंड डिवाइजर, राइट. और रिसीवर क्या करेगा, वो डाटा को रिसीव करेगा अलॉन्ग विद द सीआरसी, और वो उसको सीआरसी और डाटा को एज अ होल डाटा ट्रीट करेगा, और उस डाटा को डिवाइड कर देगा प्री डिफाइंड डिवाइजर पे. अब उसके बाद हमारे पास जो रिजल्ट आएगा अगर वो ऑल वैल्यू जीरोस हैं, इसका मतलब हमारा डाटा जो है दैट इज एक्सेप्टेड, एल्स द डाटा इज रिजेक्टेड. From here, the CRC is 1110. Now, the code word to be transmitted is obtained by replacing the last four zeros of zero. ये जो last four zeros हैं, इसको हमने replace कर देना है 1110 से. और उसके बाद आप लोग जो हैं उसको
खुद से बाकी काम कर लेंगे. स्टूडेंट्स अनदर क्वेश्चन, अ बिट स्ट्रीम इज 100001001 इज ट्रांसमिटेड यूजिंग द स्टैंडर्ड सीआरसी मेथड. द जनरेटेड पॉलीनोमियल इज x3+1. अब x3+1 का क्या मतलब है कि 1001 इसका आंसर होगा. व्हाट इज द एक्चुअल बिट स्ट्रिंग ट्रांसमिटेड. सेकंड क्वेश्चन, सपोज द थर्ड बिट फ्रॉम द लेफ्ट इज इन्वर्टेड ड्यूरिंग ट्रांसमिशन, हाउ विल रिसीवर डिटेक्ट दिस एरर. स्टूडेंट्स क्लियरली द जनरेटेड पॉलीनोमियल कंसिस्ट ऑफ द 4 बिट्स, उसकी 4 बिट्स हैं. सो स्ट्रिंग ऑफ 3 जीरोस इज अपेंडेड, 3 जीरो अपेंड कर दिए टू द बिट स्ट्रीम एंड यू कैन सी कि ये आपका डाटा था 1001001, इसके आगे जो है वो 3 जीरोस अपेंड कर दिए गए. Now we will perform a binary division. उसी तरह से इसकी binary division होगी. You can see over here and the answer that is a CRC is 100, 100. So CRC is 100. अब यहाँ पे जो 3 जीरो लगाए थे उसको remove करके यहाँ पे 100 data unit में add कर देंगे और along with the divisor जो है वो receiver को send कर देंगे. Thus the code word transmitted to the receiver is क्या होगा 100110110. अब यहाँ पे हमारे पास क्या था 100 था, ठीक है, और इसके इसको 100 को हमने जो है रिसीवर ने रिसीव कर लिया 100110101100. According to the question, third bit from the left gets inverted. अब third bit from the left जो है वो invert हो गई है. So the bit stream received by the receiver is 10111101100. Now receiver receives the bit stream 10111101100. क्यों? क्योंकि जो third bit है from the left जो है वो invert हो गई है. वो zero थी और वो one हो गई है. अब जब डिवीजन होगी तो रिमाइंडर आपका 00 नहीं आएगा क्योंकि बिट सी रिवर्ट हो गई है, आंसर डिफरेंट आएगा. सो रिमाइंडर ऑब्टेन्ड और डिवीजन इज नॉन जीरो वैल्यू. जब नॉन जीरो वैल्यू आएगी तो उस केस में आपके पास जो है वो क्या होगा कि दिस इंडिकेट्स टू द रिसीवर दैट एरर अकर्ड इन द इन डाटा ड्यूरिंग ट्रांसमिशन. सो देयरफॉर रिसीवर क्या करेगा, वो रिजेक्ट कर देगा डाटा को और पूछेगा सेंडर से फॉर द रीट्रांसमिशन. स्टूडेंट्स it was all about our today's lecture. What we have studied today, we have studied what is a cyclic redundancy check method. Students, it is a very important error detection technique through which we can detect errors very accurately. In the next lecture, we will study the next technique of error detection, which is a checksum. I hope you have understood all the concepts of today's lecture. Again, students, I am telling you, just revise all the concepts from book. Is tarah se aapko cheeze zyada achhi clear hongi. So let's conclude what we have studied in our previous two lectures. We have studied error detection methods, error detection techniques. In the previous lecture, we have studied parity bit, and today we have studied CRC. And in the next lecture, we will study that what is a checksum method. Thank you very much. Allah Hafiz. Stay home, stay safe.